Gaur was trying to explain to him. He was not listening. He was going on with his usual bullying self, you know, that no, this is the rule and this is everything. So I think it was a horrible task. The false task should have been a little enjoyable to watch for us. मतलब सिद्धार्थ ने तो कभी बोला नहीं है कि मैं 13 जीती हूँ, ऐसा तो कुछ मेंशन भी नहीं किया है ना. सिद्धार्थ को बोलने का जरूरत ही नहीं है, बिकॉज द वे ही बिहेव्स लगता है कि वो पूरा इंडिया जीत गया है. जो 13 में जब था तो उसको लिए उनको लिए जो ट्वीट कर रहा था ना, उसके हिसाब से मतलब उसका कुछ हो गया कि उसने वो ऐसे कैसे ट्वीट किया. तो हो नहीं सकता ना, बिकॉज ही कीप्स सेइंग कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे बारे में कोई क्या बोलता है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, सब भाड़ में जा सकते. तो हाउ डज इट मैटर. हिना के साथ भी यस्टरडे ही जस्ट वेंट एंड स्लैप्ड हर फॉर नो रीजन. Hina is not Shehnaz, right? So he can't do these things. Even after all of that, कल जब task हो रहा था. देखो दोस्त है, दोस्ती में तो ऐसा होती रहती है ना, तो हम लोग भी ऐसा कर देते हैं. I don't think that they are friends. You saw that he unnecessarily made a personal comment about Gohar's career. What is he doing in his career anyway? आप ये भी देख सकते हो जब कुछ भी टास्क वगैरह हो रहा है कि सिद्धार्थ बोल रहा है और दोनों सुन रहा है कि क्या करेंगे या नहीं करेंगे. तुमको रियलिस्टिकली पता है कि सिद्धार्थ के अगेंस्ट में बोलने से क्या होता है? वो जिस तरह से चिल्लाना शुरू करता है, आई डोंट थिंक एनी नॉर्मल पर्सन कैन फाइट विद हिम. So Big Boss 14 started its season last week, and we also started our new segment where we'll get fans to decide and talk and share their opinions on the show and the things that happened in the week. So today we have Richa Jalan and Shraddha Das joining us for a conversation and the debate. For the first episode actually, we are opening up with them. So Siddharth aur Gaur ke beech mein to ghar bat chuka hai aur nation bhi bat chuka hai, because you know, a lot of people are supporting Siddharth, a lot of people are not supporting Siddharth also, and are supporting Gaur. I'm saying jo bhi hua is week, Siddharth, wo right tha, aapko lagta hai? हाँ, तो उसके हिसाब से वही सही था. वो तो एक स्ट्रेटेजी थी ना उसको, मतलब लड़की लोगों को जिताने के लिए. हाँ, पर उसने जब पहले चालू कर दिया करना था, तो उसको मतलब टाक से वो ही दिया गया था, तो चोरी करना था, तो उसमें तो वो होता ही. सो आई विल कम टू रिचा, व्हाट इज योर टेक ऑन द. So, you know, Siddharth from the last season, I've noticed this, that he has his habit. He makes his own rules. You know, he has his own interpretation. So, if this was the first task. So, what Gaur was trying to do is she was getting the contestants to ease into it so that they have a little bit of fun also. But Siddharth creates so much of promotion before a task that, you know, it just goes haywire. So, I don't think that it was correct. It was clearly written that after the buzzer rings, both the queens will go and sit in their places and then the task will start. But he started the stealing before that, and when Gaur was trying to explain to him, he was not listening. He was going on with his usual bullying self, you know. Plus, Siddharth makes a lot of personal comments. He's not at all a good leader. He cannot make friends. I think whenever there is a task, he does not listen to anybody at all. Whatever his strategy is, either you follow it or, you know, he's going to pick a fight with you. ये तो सिद्धार्थ का खासियत है ना, तो इसके लिए लोग उसको पसंद करते हैं. well, तो चलेगा ना, so he has to work on his negative qualities. If he can't work on his negative qualities, he does not deserve any airtime at all. But I want to know ki aapko Gaur ka kya hai jo aapko khatakti hai Shraddha, ki Gaur ka ye mujhe pasand nahi, Gaur ne jo ye kiya ya wo kiya. जो कभी कभी बोलते हैं ना कि आप सीजन 13 जीते हो, कि इसका मतलब ये नहीं है कि वो सब कुछ जीत गए हो. तो कभी कभी हम लोगों को मतलब ऐसा आ जाती है कि मतलब उस सिद्धार्थ ने तो कभी बोला नहीं है कि मैं 13 जीती हूँ, ऐसा तो कुछ मेंशन भी नहीं किया है ना. सिद्धार्थ तो बोलने का जरूरत ही नहीं है, बिकॉज द वे ही बिहेव्स लगता है कि वो पूरा इंडिया जीत गया है. नहीं, वो तो 13 में भी वैसा ही जीतता था ना, वैसे ही तो वो करता था ना. नहीं नहीं, पर वो गलत है ना. सो गौहर ओनली सेज इट व्हेन सिद्धार्थ मेक सम वियर्ड जोक और कुछ गलत करता है. वो जीतने के पहले जैसा था, जीतने के बाद भी वैसा ही है.
because Gauhar, I think, is a very sensible woman. She knows, she has a little bit of a heart, she has sensitivity, so she has brains also, because she's on TV, so she knows what she can say and what she cannot say. जब वो कुछ बोलता है उसके रिटर्न में वो उसको कुछ बोलती है. इफ यू हैव सीन लास्ट नाइट्स एपिसोड, जब उसने गौहर को उसके प्रोफेशन के बारे में बोला था, इट वाज टोटली इररिलेवेंट बिकॉज देयर वाज नो कॉन्वर्सेशन. उनके बीच में कोई झगड़ा लड़ाई कुछ नहीं हो रहा था एंड ही जस्ट स्टार्टेड कमेंटिंग ऑन हर प्रोफेशन. उसमें भी गौहर ने उसको बहुत ही रिस्पेक्टफुली रिप्लाई किया था विद अ लॉट ऑफ डिग्निटी. इफ शी वांटेड शी कुड हैव आल्सो सेड अ लॉट ऑफ थिंग्स अबाउट हिम. And he makes these very loose comments, कभी कभी कि पांच साल पहले क्या कर रही थी, याद है ना. He is not supposed to do that. उन्हीं को problem है ना. उन्होंने भी कहा था कि तुम 13 जीतो कि इसका मतलब ये नहीं है पूरा इंडिया जीत लिया, ऐसा कुछ बोला था ना उसने भी. But उसके पहले आप अगर देखेंगे तो उसको भी गौहर को उसने कुछ बोला होगा. That is why she said it. Because I don't think वो जब भी, even though she was against Siddharth and she had put a lot of write-ups about him on Twitter, but उसने कभी सिद्धार्थ को, she was behaving very nicely with him. He was the one जो उनको control करना चाहता है. क्या हो गया ना कि वो उसको लिए tweet कर, मतलब जो 13 में जब था तो उसको लिए उनको लिए जो tweet कर रहा था ना उसके हिसाब से मतलब उसका कुछ हो गया कि उसने वो ऐसे कैसे हो, ऐसे तो हो नहीं सकता ना. Because he keeps saying कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे बारे में कोई क्या बोलता है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, सब भाड़ में जा सकते, तो हाउ डज इट मैटर. उसके लिए तो बहुत लोगों ने ट्वीट किया है, तो ट्वीट होने की वजह से इफ ही हैज अ प्रॉब्लम देन तो उसको अपने आप को सॉर्ट आउट करना है ना. बिकॉज गौहर स्टिल इवन आफ्टर दैट शी इज बीइंग स्टिल वेरी रिस्पेक्टफुल टुवर्ड्स हिम, बट ही मेक्स वेरी लूज कॉमेंट्स टुवर्ड्स एवरीबडी. हिना के साथ भी yesterday he just went and slapped her for no reason. Hina is not Shehnaz, right? So he can't do these things. Even after all of that, कल जब टास देखो दोस्त है, दोस्ती में तो ऐसा होती रहती है ना, तो हम लोग भी ऐसा कर देते हैं. I don't think that they are friends. I don't agree that Hina and Siddharth are like really close friends. They are, they of course know each other because वो लोग same background से हैं. हाँ, और आप अगर देख सकते हो कि Hina और Siddharth एक साथ ही हमेशा मतलब हर जगह घूमते रहती है. मतलब दोनों मतलब अब जब भी Siddharth को देखोगे तो साइड में Hina को पाओ ही गई, तो दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड हैं. That's not true. हमेशा नहीं. I think Hina is having an individual perspective also. And let me remind you that last year जब violence हो रहा था तो Hina शायद सिद्धार्थ के खिलाफ ही कुछ बोला था. Because see, Hina is just doing her job, you know. She's and just she's having fun. She's doing a good. She's doing fair. A good job. She's keeping her stand. In fact, both Gauhar and Hina, they are completely different characteristic. But पहले दिन से, if you see, सिद्धार्थ ने गौहर को बोलना शुरू कर दिया कि अरे तुम ऐसे उनको क्यों करने दो, उनको करने दो. It's her approach. पहले दिन she was like, okay, you know, these people have come in the house for the first time. अगर आप इफ यू आर अ गुड ह्यूमन बीइंग व्हाट विल यू डू, यू लेट देम ईज इनटू द होल थिंग, राइट? कि ठीक है एक दिन थोड़ा उनको आराम करने देते सो दैट दे गेट फैमिलियर विद ईच अदर, देन वी विल स्टार्ट डूइंग आवर वर्क. बिकॉज ऐसा नहीं है कि यू नो सीजन खत्म हो जा रहा है या उनका टाइम खत्म हो जा रहा है, बट ही ऑलवेज ट्राई टू कंट्रोल हर. फॉर व्हाट रीजन? आई मीन सुपरवाइज करने का तो जरूरत नहीं है, बट शी स्टिल वेरी ग्रेसफुली मैनेज्ड हिम. शी नेवर स्पोक एनी wrong things about him. The way he makes loose comments, you'll never see Gauhar making any loose comments about anybody. That is being graceful according to me. And I don't see that in Shahada. जब सीनियर को बुलाया गया था सैटरडे, लास्ट सैटरडे को, तो हिना जब कटघरे में खड़ा हुआ था तो तब सिद्धार्थ के फेवर में ही बोला जा रहा था. मतलब जो भी अच्छा पॉजिटिव वाइब था वो सिद्धार्थ को ही बोल रहा था. अगर ये भी पूछा गया था कि दोनों में से किसी को वोट करना है तो आप किसको करोगे, तो उसमें से सिद्धार्थ का नाम लिया गया था. बट शी ऑल्सो सेड दैट अगर लीडर चूज करना होगा शी विल गो फॉर गौहर नॉट सिद्धार्थ. You know, Siddharth lacks leadership qualities. That is also what she said. आप ये भी देख सकते हो जब कुछ भी टास्क वगैरह हो रहा है कि सिद्धार्थ बोल रहा है और दोनों सुन रहा है कि क्या करेंगे या नहीं करेंगे. तुमको रियलिस्टिकली पता है कि सिद्धार्थ के अगेंस्ट में बोलने से क्या होता है? वो जिस तरह से चिल्लाना शुरू करता है, I don't think any normal person can fight with him. जिस तरह से वो चिल्लाता है और एंगर फिट ये सब प्रूफ करता है, कौन उसके साथ झगड़ा करेगा? सी एनीवेज गौहर एंड हिना दे आर डूइंग देयर ओन थिंग, दे आर नॉट फॉलोइंग सिद्धार्थ. पर उसे झगड़ा करके तो कोई फायदा नहीं है ना, उसका बात सुन के दे जस्ट डू बिकॉज़ उनको पता है कि ये कैसा है.
उसके साथ झगड़ा करेंगे तो इनका ही इंसल्ट होगा. बट स्टिल कल इफ यू सी यस्टरडे गौहर केप्ट ऑन टेलिंग सिद्धार्थ दैट यू नो उसकी आंखों में जा रहा है आई वांट टू हेल्प हिम आई हैव द राइट. अरे तुम क्यों हेल्प कर रही हो ये ही डजंट हैव द राइट टू से दैट कि आप क्यों हेल्प कर रहे हो एंड ऑल ऑफ दैट है ना. वो अपने हिसाब से हेल्प करते और वो भी तो सीनियर है तो डोंट यू थिंक कि सिद्धार्थ ये तो सिद्धार्थ का टीम नहीं था. डोंट यू थिंक कि सिद्धार्थ को गौहर का बात सुनना चाहिए. एज अ सीनियर ही शुड रिस्पेक्ट हर एंड से दैट हाँ ये गलत हो रहा है दैट यू नो उसकी आंखों में जा रहा है. देखो मैं तो सच कहूँ तो उन लोगों को खेलना देनी चाहिए ना. वो कैसे खेले पहले वो देख सकती है इसलिए वो बोला कि मत हेल्प करो. तो आपके आंखों में अगर ऐसा कुछ चीज आप स्प्रे कर रहे हैं जिससे किसी का आंख डैमेज हो सकता है एंड अनदर सीनियर इज जस्ट सेइंग कि ये गलत हो रहा है. इवेंचुअली बिग बॉस का वर्डिक्ट क्या था दैट इट इज रॉन्ग राइट. यू आर नॉट सपोज टू स्प्रे थिंग्स इन पीपल्स आईज. तो उसने क्यों नहीं सुना. व्हाई डजंट ही स्टॉप एंड लिसन. बिकॉज सीजन वो तो विनर नहीं होने वाला है. उसका तो टीम नहीं है. ठीक है चोरी वाले टास्क में आई कैन अंडरस्टैंड कि उसका टीम था उसे जिताना था एंड ऑल ऑफ दैट बट इसमें तो उसका कोई टीम नहीं है. तो देखा जाए तो पवित्रा भी तो निकी को हार्म भी कर रहा था. उसको उसका ड्रेस वो छीन रहा था. उसको ऐसे मतलब छीना झपटी तो चल रही थी ना उधर भी. पवित्रा ने किया I am not denying that. But तब सिद्धार्थ ने आके बोला कि आप बल का प्रयोग कर रहे हो. वहां पे वो संचालक हाँ, के exactly, बोला. पर फिर अभिनव के टाइम पे उसने संचालक के हिसाब से क्यों कुछ नहीं बोला. I think निकी के टाइम पे पवित्रा whatever she was doing उसको वो सिद्धार्थ करने ही नहीं दे रहा था वैसा. बिकॉज पवित्रा इनिशियली शी वॉज पुलिंग हिम बट आफ्टर दैट शी ऑल्सो जस्ट स्टार्टेड लाइक पुटिंग थिंग्स ऑन हर फेस बट शी वॉज नॉट स्प्रेइंग थिंग्स इन हर आईज. बट वही ना सिद्धार्थ जिसको फेवर करता है सिद्धार्थ के लिए जो कन्वीनियंट होता है नाउ इट्स वेरी एविडेंट. देखा जाए तो मैं एक बात बोलूं कि जब वो वाला टास्क था ना कि ड्रिंक को वो गिराना है. हाँ तो देखा जाए तो पवित्रा ने फिर से मतलब जब निकी उसका प्लेट हटाया कि जो बाकी जो ग्लासेस हटाया और बाकी ग्लासेस से उसको वो ऐसे झपटा उसको निकी को कोई सीन अगर अब देखे हो तो तब भी कोई कुछ नहीं बोले. So that is a part of the game ना. सिद्धार्थ was okay with that, wasn't he? वो तो बोल रहा था कि लड़कियां अपने बीच में जो करे करे लड़कों का इन्वॉल्व होने का जरूरत नहीं. बट yesterday वो कर सकते लेकिन ऐसे ग्लास को देकर ऐसे थ्रो तो नहीं कर सकते ना किसी के ऊपर. एक सेकेंड जब सिद्धार्थ इन हिज प्रीवियस सीजन ऑल्सो हैज डन द सेम थिंग्स मतलब वो भी उन्होंने भी बल का प्रयोग किया है लड़कियों के ऊपर. ही हैज थ्रोन दोस बिग मड का थिंग्स एट गर्ल्स. So he cannot tell someone else. Abhinav was really suffering. उसके उसपे पूरा मिर्ची गिरा हुआ था उसकी आंखों में स्प्रे किया हुआ था. निकी के साथ उसके हिसाब से कुछ हो ही नहीं रहा. उठ जाना चाहिए था ना जब वो हो रहा. तो आप ऐसा नहीं बोल सकते ना उठ जाना चाहिए बिकॉज द गेम इज देयर टू विन. यहाँ पे अगर उठने के लिए सब आए हैं तो फिर तो ईजी हो जाएगा ना. सब उठ जाएंगे फिर सभी ऐसा करेंगे. बट आपको जानना चाहिए आप कुछ भी कर सकते बट यू कैनॉट डू एनीथिंग ऑन द फेस. सेकेंडली जब निकी के टाइम पे आया देन ही स्टार्टेड सेइंग कि आप निकी के फेस पे नहीं लगा सकते तो रूल्स दो लोगों के लिए कैसे डिफरेंट हो सकते हैं. हाउ कैन ही फेवर पीपल लाइक दैट. वो तो बहुत एविडेंटली फेवर करता है ना लोगों को विच इज नॉट राइट. और वो एज एन ऑडियंस हम लोगों को दिखता है दैट व्हाट ही इज डूइंग. गौहर वाज सपोर्टिंग निकी आल्सो. गौहर वाज सपोर्टिंग अभिनव आल्सो. हर रूल्स वर बीइंग फेयर ऑन अ प्लैटर फॉर ऑल कंटेस्टेंट्स. You somewhere not feel that Siddharth was being unfair to Abhinav, and that is also because he had just an altercation before that, जहाँ पे उसने इसको दो चार बातें सुना दी कि तुम sad हो तो. देखो सच कहूँ तो आप अगर देख रहे हो कि किसी आपके ऊपर spray किया जा रहा है तो आपको protect खुद को protect तो करना भी चाहिए ना. आप protect करने के लिए मना कर दिया ना. अभिनव ने तो वही बोला था कि मैं प्रोटेक्ट करता हूँ अपने आप को मैं प्रोटेक्शन में कुछ करूंगा. तो उसने बोला कि नहीं आप नहीं कर सकते आपको उठना पड़ेगा. आप मार नहीं सकते आप फिजिकली हार्म नहीं कर सकते बोला है ये बात. इसी बात पे तो आई थिंक दे हैड एन इशू राइट. बट हाउ मेनी टाइम्स इन व्हेन सिद्धार्थ हैड टू डू समथिंग ही हैड डन द सेम थिंग टू प्रोटेक्ट हिमसेल्फ. ही इज लिटरली हिट पीपल. सो ही इज नोबडी टू मेक दीज रूल्स बिकॉज व्हेन ही कीप सेइंग ना कि मैं बहुत रियल हूँ. And then he does these kind of things. So I don't feel that he's real at all. Because he's extremely biased. And I've noticed a trend in him. Ki, jo, jis ghar mein अगर अभिनव के लिए अभिनव को फेवर नहीं कर मतलब आप समझ मतलब उसके अगेंस्ट है
तो अभिनव को उसकी रूबीना से सोने भी नहीं देते अगर सच में वो होता तो। अगेंस्ट की बात नहीं है, कोई नहीं बोल रहा अगेंस्ट है। वो तो बाद में बोल ही दिया ना, इफ आई टेल यू दैट यू आर नॉट गोइंग टू स्लीप इन द सेम बेड विद योर वाइफ दैट मींस यू हैव टू फॉलो इट, बिकॉज इफ यू टास्क के पहले अभिनव एंड सिद्धार्थ हैड अ लिटिल बिट ऑफ अ फाइट वेयर ही वाज अगेन टॉकिंग लाइक दिस द वे ही टॉक्स इतना पास में आके, एंड अभिनव वाज कीपिंग हिज काम, ही वाज लिटरली नॉट सेइंग एनीथिंग, ही वाज कीपिंग हिज काम एंड सिद्धार्थ वाज डूइंग व्हाटएवर ही डज, इवन इफ यू आर परफॉर्मिंग अ टास्क and you know someone is okay fine you are saying ki aapko nahi pasand hai aap uth jao but this is not your team na, you have to show a little bit of sensitivity, you are so logical, how can you not think ki kisi ke aankh mein uska aankh damage ho sakta hai, ab agar wo uth jata and uthne ke baad bhi uske aankh mein damage ho jata tab kya hota, would Siddharth take the responsibility, in fact deodorant and डिसइंफेक्टेंट के पीछे लिखा रहता है शुड नॉट बी पुट इन कॉन्टेक्ट। आप इस बार देख सकते हो कि निशान भी तो वही कर रहा था ना, तो उसको भी तो पता होना चाहिए कर रहा था, निशान को अगर मना किया जाता तो वो नहीं करता ना, बट ये वो बच्चा है क्या, उसको तो समझ में मतलब वो कर रहा था बट सीनियर्स वर काइंड ऑफ सुपरवाइजिंग द टास्क ना, तो वो बोल देता कि नहीं ये गलत है, निशान तो अपना गेम खेल रहा था ठीक है, फॉर हिम इट्स न्यू so I can't like blame him, obviously he did the wrong thing, उसे भी नहीं करना चाहिए था, but Siddharth बच्चा है कि उसको कुछ बोला जाएगा फिर वो करेगा ना, उसका थोड़ी बहुत तो कॉमन सेंस होता ही है ना, इतना बड़ा मतलब अत्तर है। अगर निशांत वो जो कर रहा था उसके अगेंस्ट में अगर सब बोलने लग जाते कि नहीं ये गलत है नहीं ये गलत, तो he would stop it initially instantly, but then Siddharth उसके उसको बोल रहा था नहीं तुम करो, it's okay for you to do it, so he also thought ki haan it's okay because wo to senior hai, he is the one who's going to put me in the confirmed list, so kyun na karo, he is thinking it's right, so it's right, usko to support mil gaya na, when you doing something wrong aapko sirf ek support chahiye wo wrong continue karne ke liye, jo Siddharth dekho he was doing it, jo sahi laga wo ki उसको लगा कि अभिनव को वो नहीं बताएंगे कि वो करना देना चाहिए, तो वो उसका और फिर अभिनव को टास्क के बीच में ये भी तो बोलने का, बिकॉज अभिनव तो चुपचाप बैठा हुआ था राइट, उसको जो मिर्ची लगी व्हाटएवर, ही वाज सिटिंग क्वाइटली, ही हैड नो ही हैड एब्सोल्युटली जीरो रीजंस टू टेल अभिनव, देखो सच कहूं तो इधर कोई किसी का सुनता नहीं है, सब अपने मर्जी करते हैं, ही हैड एब्सोल्युटली जीरो रीजंस टू टेल अभिनव दैट यू आर एक्सट्रीमली अनग्रेटफुल, यू एंड योर वाइफ आर बोथ अनहैप्पी सोल्स, ये कैसे राइट है तेरे, देखो इधर आप गेम खेलने आए हो, इधर तुम परिवार मतलब परिवार को साथ लेकर आए हो, कि इसका मतलब ये नहीं है कि उनको हमेशा सेफ करते रहो, उनके साथ ही हमेशा रहो, इधर आप गेम पे आए हो तो इंडिविजुअली खेलनी चाहिए ना। देखो वो दे हैड पुट देयर पॉइंट अक्रॉस दैट दे वांट टू शेयर अ बेड, जब उन्होंने मना कर दिया दे वर नॉट दे ट्राई टू कन्विंस, अपने तरफ से तो कन्विंस ही कर सकते, व्हेन दे सेड नो दे अग्रीड कि ठीक है चलो, देन उन लोगों ने ही बोला कि नहीं नहीं ठीक है आप बेड शेयर करो, सो दिस इज नॉट इवन एन आर्ग्यूमेंट एट ऑल, और जब आप एक शो में साथ किया गया था मुझे तो लगता है वो इफ यू सी वन सेकंड यू सी हो रहा था, तो हम लोगों को पानी भी लगा के दे रहा है ना, हम लोगों को भी दिखने में अच्छा लग रहा है, एंटरटेन हो रही है, तो हमेशा हम लोगों को झगड़ा दिखाई देती है, वो झगड़ा तो हमेशा अच्छी नहीं लगती, कुछ मतलब दोनों को अलग किया जाएगा तो मतलब हम वो भी देख सकते हैं दोनों अलग रह कर भी कैसे खेलते हैं, बट दोनों अलग रह के ही तो खेल रहे थे इतने दिन से, खेल तो रहे थे लेकिन वो हो जाते हैं ना कि अब हस्बैंड वाइफ आए हो कि हस्बैंड वाइफ ही एक साथ सोओगे या फिर दोनों एक साथ, वेरी ट्रिवियल इशू ऑनेस्टली श्रद्धा, दैट वाज अ जोक एंड दैट नोबडी इज टेकिंग ऑफेंस टू इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, या या दैट वाज एब्सोल्युटली, बट व्हाट अबाउट द अदर थिंग्स दैट आर रेज्ड एनीवे, you know I would also like to ask you guys on that note, I would like to ask you guys aapke top 5 contestant abhi ke liye kaun lag rahe hain, mujhe to Nikki, Rubina, abhi Pavitra, Faizad aur Jasmine bhi hai, so my top 5 would be Nikki, then Rubina, then Shehzad, then Abhinav also I started liking, and Ejaz, but this was about Siddharth and Gauhar. Actually thank you guys for joining in for the debate, and both of you were wonderful. You Shraddha, I did feel that you went a little mellow on Siddharth's support, because
You've come here to support Siddharth, and you yourself have a little bit of issues with Siddharth, and which is okay, because you, as a viewer, you have had problems with a little bit of what Siddharth has done. And Richa, you've strongly voiced your opinion against Siddharth and why you feel that he is becoming Harvey on everybody. Actually, thank you guys for this wonderful chat. Thanks a lot. Bye. Bye.